हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है आपके चैनल इलेक्ट्रॉनिक ड्राइविटी में। दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वाई ट्रांसफार्मर मेक अ हमिंग साउंड। जो हमारे ट्रांसफार्मर आते हैं उसमें से एक हमिंग साउंड या हिसिंग साउंड प्रोड्यूस होता है। वो क्यों प्रोड्यूस होता है वही हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो अब अगर आपको इंटरव्यू में ये सेम क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको सिंपल सा एक आंसर देना है, वो है मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट। मैग्नेटोस्ट्रिक्शन को समझने के लिए पहले हम ये समझेंगे कि जो ट्रांसफार्मर क्या काम कैसे करता है। तो ट्रांसफार्मर में जो कोर होते हैं, ये हमारा जो कोर है, इस कोर में दो वाइंडिंग होते हैं, जैसे कि ये प्राइमरी वाइंडिंग और ये हमारा सेकेंडरी वाइंडिंग। तो अगर हम सप्लाई को प्राइमरी वाइंडिंग में जोड़ दें और यहाँ जो हमारा होता है जो लोड लगा होता है, तो अगर प्राइमरी वाइंडिंग में अगर सप्लाई को जोड़ देते हैं तो यहाँ एक हमारा मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होगा। उसी मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ही जो है ईएमएफ प्रोड्यूस होगा। तो वही ईएमएफ कोर से लिंक कर जाएगा। हमें पता है कि जैसे कि ट्रांसफार्मर में कोई मूविंग पार्ट नहीं होता, ये स्टैटिक डिवाइस है हमारा। और जो मोटर होते हैं उसमें जो है रोटेटिंग पार्ट होता है, जो रोटर होता है वो रोटेट करता है। तो ये जो वाइब्रेशन साउंड आता है ये माइनर से एयर गैप के वजह से होता है। और ये कोर होते हैं ये स्टैंपिंग से बने होते हैं, स्टैंपिंग से बने होते हैं। बहुत सारे स्टैंपिंग को जोड़कर एक कोर तैयार किया जाता है। और ये जो स्टैंपिंग होते हैं ये ई शेप या आई शेप में रहते हैं। इसी को हम इंसुलेट करते हैं और लैमिनेट करते हैं। अब हम समझेंगे मैग्नेटोस्ट्रिक्शन इफेक्ट किसे कहते हैं। जैसे कि यह एक आयरन है, इस आयरन में अगर हम मैग्नेटिक फील्ड को सप्लाई दें तो ये हमारा कुछ एक्सपैंड हो जाएगा। तो वैसे ही अगर हम यहाँ से जो हमने सप्लाई दिया था, इलेक्ट्रिक फील्ड जो मैग्नेटिक फील्ड का जो सप्लाई दिया था इस आयरन में, तो वो आयरन जैसे ही एक्सपैंड करता है, अगर हम सप्लाई को यहाँ से काट देते हैं तो वो जो आयरन होता है वो फिर से ओरिजिनल प्लेस में आ जाता है। तो सेम एज जो हमारे ट्रांसफार्मर में भी यही फेनोमेना होता है कि अगर हम यहाँ से सप्लाई दे रहे हैं, वैसे जो प्राइमरी वाइंडिंग में जो मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है जो ईएमएफ को प्रोड्यूस कर रहा है और जो हमारे कोर में लिंकिंग कर रहा है, तो हमने पहले भी डिस्कस किया था, तो उसी के लिए ही जो हमारा जो कोर है वो थोड़ा सा एक्सपैंड कर जाता है। तो इस फेनोमेना को हम बोलते हैं मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज। तो ये मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज बहुत ही स्पीड से होता है। जैसे कि डीमैग्नेटाइज जो होता है वो वेव के मतलब जो फ्रीक्वेंसी के लिए होता है। जैसे कि ये हमारा एसी है, जैसे कि ये हम जानते हैं कि ये जो हमारा एसी का जो साइनसॉइडल वेव है, इस पॉइंट में जो है हमारा जीरो होता है। तो यहाँ जो है यहाँ डीमैग्नेटाइज हो जाता है, हमारा जो ट्रांसफार्मर का जो कोर होता है वो डीमैग्नेटाइज हो जाता है। तो ये जो वेव होता है ये हम जानते हैं बहुत सी स्पीड से होता है। इस कारण जो होता है हमारा मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज होता है। जो यहाँ जो इस पॉइंट में जो होता है हमारा मैग्नेटाइज होता है और इस पॉइंट में जो होता है मैग्नेटाइज हो जाता है। तो ये जो मिडिल पॉइंट होता है जीरो, यहाँ होता है जीरो। तो इसलिए जो जीरो पॉइंट में हमारा जो कोर होता है वो डीमैग्नेटाइज हो जाता है। आई होप आपको ये वीडियो समझ आया होगा। अगर कुछ भी प्रॉब्लम है तो जरूर कमेंट कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।